तो देखिए आज मेरे पास आया हुआ है बिगाट का एक जादू 800 भी का है इन्वर्टर। पहले करते हैं डीसी ऑन। लॉन्ग बीप आएगा, देखिए हो चुका है। ऑन करने से क्या हो रहा है, देखिए हमिंग साउंड कर रहा है और ओवरलोड चला जा रहा है। ठीक है, हमिंग साउंड आ गया, ओवरलोड में लॉन्ग बीप। देखिए फिर आया बैकअप, ओवरलोड चला गया। देखिए एम्पियर कितना लेगा देख लीजिएगा एक बार। देखिए एम्पियर आपका 10 से ऊपर ले रहा है। देखिए फिर ओवरलोड में चला गया। तुम लोगों का मतलब गेट सेक्शन में कोई शॉर्ट है, इसीलिए ऐसा प्रॉब्लम हो। देखिए देखिए यहाँ पे एक मॉस्फेट जला हुआ दिखाई दे रहा है थोड़ा। ठीक है, और बाकी पीसीबी ओपन करने के बाद देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग इसका जो मॉस्फेट है उसका रीडिंग वगैरह चेक कर लेते हैं क्या आ रहा है। देखिए सोर्स में कितना आ रहा है, देखिए 44 और गेट में आ रहा है आपका 52। तो मतलब हम लोगों का जो मॉस्फेट है वो बिल्कुल शॉर्ट है, क्योंकि एक एक पिन जल भी गया है। देखिए अगर अच्छे तरीके से देखेंगे तो देखिए एक एक पिन जल चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका जो नंबर है आपका मॉस्फेट का, इसका IRB आपका 8314 लगा हुआ है इसमें। ठीक है, तो देखिए हम लोग इसमें मॉस्फेट डाल देते हैं 4 पीस। देखिए तो देखते हैं, क्लीन कर लेते हैं। क्लीन करने के बाद हम दिखाते हैं उसका रेजिस्टेंस वगैरह आपका सही होना चाहिए मेरे हिसाब से। जो गेट में इसका रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसका जो गेट में रेजिस्टेंस लगा हुआ है इसका है आप गेट के लिए 2R20 लगा हुआ है चारों में। ठीक है, और एक जेनोट भी लगा हुआ है 5J। मॉस्फेट डाल के रीडिंग वगैरह चेक कर लेंगे। अगर रीडिंग अगर सही होगा तो आपका शायद गेट ऐसे भी अच्छा भी हो सकता है। तो देखिए इसमें जो पहले जो मॉस्फेट लगा हुआ था इसमें आपका, देखिए देख लीजिए नंबर इसका IRLB 8314। ठीक है, तो अभी मेरे पास सेम नंबर नहीं है इसका। आपका गेट का सप्लाई है 30 वोल्ट है और आपका एम्पियर है 170 एम्पियर है। ठीक है, तो मेरे पास अभी फ़िलहाल ये नहीं है। अभी इसमें 105 लगा देंगे। इसका भी आपका गेट आपका 30 वोल्ट है और इसका एम्पियर है 150 एम्पियर है। तो अभी फ़िलहाल इसको ही लगा देंगे, इसको 105 N03। तो सबसे पहले इसमें जो आपका रेजिस्टेंस वगैरह है वो एक बार चेक कर लेंगे। देखिए इसमें हम अभी इसका जो जेनर वगैरह है इसको चेक कर लेते हैं। और रेजिस्टेंस भी गेट के लिए 2.2 ओम्स का दिया हुआ है। तो देखिएगा मीटर में आप 1.9 ओम्स बीप आ रहा है, तो मतलब ये रेजिस्टेंस आपका सही है, 1.98 आ रहा है। और जेनर भी चेक कर लेंगे इसका डायोड मोड में। इसका रीडिंग कितना आ रहा है, देखिए 67 कुछ आ रहा है, 676, मतलब ये हमारा ओके है। और इस तरफ भी देख लेंगे रीडिंग इसका 620। और देख लेते हैं रेजिस्टेंस इसका 22 ओम्स, सॉरी 2.2 ओम्स, 1.9 ओके है, बिल्कुल ओके है। इस तरफ देख लेते हैं, देखिए 1.9 बिल्कुल ओके। डायोड भी चेक कर लेंगे, देखिए 669 ओके है। और इस तरफ देख लेते हैं, ये जो रेजिस्टेंस है इसका वैल्यू देखिए 100 ओम्स में चला गया। ठीक है, नहीं सॉरी, ये साथ में एक 100 ओम्स है, ये वाला है 2R20। लोकेशन रेजिस्टेंस है R31, लोकेशन है इसका। उठाइए। और तो देखिए इसका रेजिस्टेंस जो ये कट चुका है 2R20 2.2 ओम्स का है। और डायोड देखिएगा, डायोड इसमें क्या रीडिंग आ रहा है, देखिए 00 आ रहा है। तो ये जो जेनोट डायोड है ये भी शॉर्ट है। तो सबसे पहले हम लोग ये रेजिस्टेंस और जेनोट इसको चेंज कर लेते हैं। ठीक है, इसको रिमूव कर चुका हूँ इसमें, देखिए। और यहाँ पे आपका दो है 2R20 2.2 ओम्स का, इसको भी हम लोग रिमूव कर देते हैं। रिमूव कर चुका हूँ। और अभी देखिए इसको हम लगा लेते हैं। ये है आपका, देखिए 2R20 रेजिस्टेंस है 2.2 ओम्स का।
जो इसमें ब्लू कलर है इस तरफ लगेगा, ठीक है, ऐसे लगेगा ये। तो हम लोग सबसे पहले इसको बिठा लेते हैं, हो गया। और अभी पीछे की तरफ से कर देते हैं, हो गया। मॉसफेट भी डाल रहे हैं हम लोग, आपका 105 है मॉसफेट। इस तरफ 2 लगा चुका हूँ और इस तरफ भी लगा लेते हैं। टोटल 4 ही मॉसफेट है इसमें। एक ये हो गया 2 नंबर। तो मॉसफेट इसका लगा चुका हूँ, देखिए। रीडिंग भी चेक कर लेंगे। देखिए यहाँ पे जो आपका था रेजिस्टेंस और जेनोड, ये भी लगा चुका हूँ। तो अभी हम लोग रीडिंग चेक कर लेंगे इसका। आपका नेगेटिव साइड में कितना आ रहा है, देखिए 490। और इस तरफ देखिए कितना आ रहा है, 16, 18, 19 आगे OL चला गया, तो मतलब ओके है। इस तरफ भी देख लेते हैं। सेम 488 आ रहा है गेट में, सेम OL आ रहा है, ओके है नेगेटिव साइड। और पॉजिटिव साइड देखते हैं 503। इस तरफ देखिए 959 आ रहा है। और इस तरफ देख लेते हैं हम लोग 490। देखिए इस तरफ भी 958, मतलब हम लोगों का रीडिंग सही आ रहा है, ठीक है। ये है इसका सेट। तो सबसे पहले हम काम करते हैं, इसका जो डिस्प्ले है इसको ले लेते हैं। अगर ऑन हो जाएगा तो अच्छा है, ओवरलोड में अगर नहीं जा रहा है तो अच्छा है। तो ऑन करते हैं सबसे पहले। तो हम इसमें क्या करते हैं, आपका SMP लगा लेते हैं। तभी ऑन करते हैं इसको। ऑन हो चुका है, लॉन्ग बीप, ठीक। तो अभी हम ऑन करते हैं, देखिए तो सबसे पहले हम नेगेटिव पोर्ट में लगा लेते हैं और गेट दिखाने की कोशिश करूंगा अगर आ रहा है तो। देखिए इस तरफ आपका आ रहा है 9.8, ऑन करने का साथ साथ 8.3 आ रहा है आपका पॉजिटिव साइड में, 8.2, 8.6, 9.2 ऑन करने का साथ साथ 8.2, ओके। और आपका नेगेटिव साइड देख लीजिए, कोई गेट नहीं है अभी, ऑन करने का साथ साथ देखते हैं 6.6 वोल्ट आ रहा है, ओके है। और इस तरफ भी देख लेते हैं नेगेटिव साइड, ऑन करने का साथ 6.6। तो हम लोगों का गेट बिल्कुल ओके है फिलहाल अभी। तो हम लोगों का मतलब गेट जो IC है ये ख़राब नहीं हुआ है। हमको और एक सेट मिला था सेम, आपका मॉसफेट ही ख़राब था उसका, मगर उसका IC भी अच्छा निकला। तो मतलब ज़्यादातर आपका इसका IC आपका अच्छा ही निकलता है। IC अभी तक हमको ख़राब नहीं मिला है। तो इसका जो वीडियो है खाली और एक वीडियो दिया हूँ, और ये 2 ही वीडियो होगा, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग का यहाँ पे बिगाट का कमी बहुत आ रहा है। ज़्यादातर माइक्रोटेक वगैरह आता है, माइक्रोटेक और लुमिनियस वगैरह ज़्यादातर है, एक्साइड वगैरह है। अब बिगाट का बहुत कम ही चल रहा है, तो इसीलिए वीडियो भी कम आ रहा है। तो अभी कंप्लीट रेडी हो चुका है, गेट भी आ रहा है, याद करके देख लीजिएगा 6.6 आ रहा है। और इस तरफ आपका 9 पॉइंट कितना आ रहा है, ऑन करने के बाद 8.2 करीबन आ रहा है गेट सोर्स में, गेट में, ठीक है, सॉरी ड्रेन में। गेट में हम लोग दिखा देते हैं, ये ड्रेन में आ रहा था। और गेट में जो होगा ये सप्लाई थोड़ा डाउन होगा, तो हम एक बार फिर दिखा देते हैं आपको लगा के, जब आपका गेट में कितना आ रहा है। गेट इस तरफ गेट होगा, ऑन करते हैं। नेगेटिव पोर्ट में लगा चुका हूँ। और देखिए पॉजिटिव कहाँ लगा दिया हम, इस तरफ 9.8 है, ऑन करने का साथ साथ देखिए ऑन करने का साथ साथ कितना होना चाहिए, इसमें कितना हो रहा है 9.9। क्या मीटर दिखा देते हैं आपको, देखिए 9.9, ऑन का साथ साथ देखिए 4.5 आ रहा है, ठीक है।
और इस तरफ भी देख लेते हैं आपका 9.2 ऑन करने के साथ साथ 4.5। तो हम लोगों का पॉजिटिव साइड में गेट में 4.5 करीबन आएगा, नेगेटिव साइड में आएगा आपका 6.5, याद करके देख लीजिएगा। तो अभी हम लोग सेट में लगा लेते हैं, लगा के आपको दिखाते हैं। तो देखिए हम लोग का पीसीबी पूरा फिटिंग हो चुका है। देखिए इसका आपका ख़राब था क्या, देखिए यहाँ पे जो देखिए आप डायोड D6 और आपका R31, यहाँ पे जेनो डायोड एक रेजिस्टेंस ख़राब था और यहाँ पे एक मॉसफेट और चारों मॉसफेट नया। ठीक है, तो इसमें आपका जो पहला का मॉसफेट फिर भी बोल देते हैं, पहला का जो इसमें मॉसफेट था इसमें है आपका नंबर है आपका IRB 8314। तो अगर आपको ये सेम नंबर नहीं मिल रहा है, ये 170 एम्पियर का है 170, अगर सेम नंबर इसमें आपका एडजस्ट नहीं हो रहा है तो आपका 105 लगा सकते हैं। इसमें 150 एम्पियर का है, चलेगा। वोल्ट सेम है, 30 वोल्ट गेट जो सप्लाई है इसका सही है। तो सबसे पहले हम लोग करते हैं इसको ऑन। देखिए DC लगा लेते हैं, लगाने के बाद ऑन करते हैं। देखिए लॉन्ग बीब आ चुका है इसमें। ठीक है, अभी करते हैं ऑन। ये LED ब्लिंक कर रहा है, देखिए 2 बार करते हैं ऑन। बैकअप आ चुका है, आउटपुट देख लीजिए बिल्कुल ओके है, 210-20 वोल्ट करीबन आ रहा है इसमें, देख लीजिए। ठीक है, 200 वाट का बल्ब जल रहा है अभी फिलहाल, तो बिल्कुल ओके है। देखिए बैकअप मोड। और इसमें एक अच्छा है क्या, आपका फीडबैक नहीं देने से भी आपका गेट इसमें आप माप सकते हैं इसमें। ठीक है, और एक बार हम आपको दिखा देते हैं इसमें। और लगाने के बाद कितना आ रहा है सोर्स में और गेट में। पॉजिटिव साइड में पहले कितना आ रहा था, गेट में आ रहा था आपका 8 पॉइंट करीबन आ रहा था। और अभी देख धरो देखिए, और अभी हम यहाँ पे आपका देख लेते हैं गेट में कितना आ रहा है इस तरफ। अभी देखिए 4.8। ठीक है, सही आ रहा है आपका। आप इसमें फीडबैक नहीं देने से भी आपका सेट, ये आपका गेट शो करता है इसमें। ये एक अच्छा बात है, नहीं तो आपका तो फीडबैक में चला जाता है, बहुत दिक्कत है, जैसे ल्यूमिनियस वगैरह में। तो बिल्कुल ओके है, बैकअप में अभी भी चल रहा है, देख लीजिए कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग सबसे पहले इसमें देते हैं मेंस। ठीक है, देखिए मेंस दे चुका हूँ इसमें 200 वोल्ट। देखते हैं अभी मेंस LED आ चुका है। देखिए मेंस में चेंज भी हो चुका है, UPS चला गया। और चार्जिंग एम्पियर देख लीजिए कितना आ रहा है, देख लीजिए चार्जिंग एम्पियर भी आपका सही है, 9.7 एम्पियर में चार्ज हो रहा है, तो बिल्कुल ओके है। देखिए चार्जिंग आपका ब्लिंक कर रहा है LED, देख लीजिए। बिल्कुल ओके है। देखिए ये मॉडल ज़्यादातर बहुत कम ही देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो ये आपका फुल्ली SMD है, इसमें डीप कंपोनेंट बहुत कम ही लगा हुआ है। देखिए एक्स्ट्रा कंट्रोल कर दे दिया और गेट के लिए दे चुका है इसमें। देखिए ये 7805 माइक्रो कंट्रोलर के 5 वोल्ट के लिए। ठीक है, तो बिल्कुल ओके है अभी।